जय श्री राम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो जैसे कि मैंने बोला था कि 24/024 ट्रांसफार्मर मंगा लिया है, तो उसको मैं अपने 3773 वाले बोर्ड में लगा के आपको साउंड टेस्ट दिखाऊंगा। तो देखिए, ये मेरा एम्पलीफायर मैंने खोल के रखा है ऑलरेडी और आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये हमारा 24/024 का एमबी कलेक्शन का और ये बोर्ड, और मैं ये ब्लूटूथ चलाने के लिए एक एडेप्टर का यहाँ पे यूज़ किया हूँ। 5 वोल्ट का जो एडेप्टर यूज़ होता है, जो चार्जर में आता है, मोबाइल चार्जर में, वही। तो ये पैनल के लिए है। और ये 012 मैंने यूज़ किया है ये फ़ैन चलाने के लिए, क्योंकि ये हीट होगा तो उसके लिए, और 24/024 इस बोर्ड के लिए। और मैं इस पर चलाने वाला हूँ ये 2 8 ओम के 2 स्पीकर है, आप देख लीजिए, लिखा भी है। और ये सबवूफर है 2 8 ओम के। और इसको मैंने कनेक्शन किया, आप देख लीजिए सीरीज़ में, यहाँ पे देख लीजिए, ये प्लस माइनस हो गया और ये माइनस। इसको मैंने सीरीज़ में करके यहाँ पे एक चैनल में लगाया है। तो फटाफट मैं इसकी साउंड टेस्ट आपको करवा देता हूँ, आपको अनुमान लग जाएगा कि कैसा है। और मैं भी यही रिकमेंड करूँगा कि इसको आप 2 बजाय, अगर 8 इंची या 10 इंची, तो एक चैनल पर बजा रहे हैं तो उसको सीरीज करके बजाइए, अच्छा परफॉर्मेंस देगा। पैनल में आपको मज़ा नहीं आएगा। अगर पैनल में अगर 2 चलाना चाहते हैं ऐसे, तो सिंगल आप चला सकते हैं 8 इंची के या 10 इंची के, अच्छा चलेगा। मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा और देखिएगा, ठीक है। तो मैं इसको लाइट देता हूँ और 1 मिनट, यहाँ पे मैं प्लग इन किया, यहाँ पे लाइट आया। ब्लूटूथ मोड। मैं कनेक्ट कर लेता हूँ 1 मिनट फ़ोन से। देखिए, यहाँ पे लाइट आ गया है। इसमें मेरे पास है एक फ़ोन, उससे मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। देखिए, यहाँ पे कनेक्ट हो गया। और मैं ज़रा एनसीएस सॉन्ग को ही चला लेता हूँ। तो यहाँ पे रख देता हूँ फ़ोन को मैं। वाह, कितना निखार, ऐसा ना लगे रेडीमेड। अभी ऐड चल रहा है, देखिए, बिल्कुल फ़ैन भी चल रहा है, आवाज़ आ रही होगी बिल्कुल। चलिए, मैं यहाँ से साउंड फुल कर देता हूँ। देखिए, मैक्सिमम पूरा, और यहाँ पे बेस भी पूरा फुल, ट्रेबल भी फुल साउंड। आप हेडफोन का यूज़ करिएगा तो आपको साउंड क्वालिटी का परफॉर्मेंस पता चलेगा कैसा है। और देखिए, मैं थोड़ा सा बस इतना खोल रहा हूँ, देखिए बहुत जम कर रहा है। पता नहीं आप लोग को कैमरा में दिख रहा है कि दूसरा सॉन्ग चलाते हैं। और ऐसे आप सीरीज़ में बजाइएगा एक चैनल पे तो उतना हीट नहीं होता है, तो फ़ैन की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप सिंगल चलाएं, अगर 8 इंच या 10 इंच, तो आप फ़ैन इसमें ज़रूर लगा लीजिए, जैसा कि मैंने लगा दिया है ऑलरेडी। चलिए, इसको भी थोड़ा आगे बढ़ा लेते हैं। देखिए, साउंड को थोड़ा ऑफ करते हैं।
the #1 serial. तो मैं आप लोगों को अभी थोड़ा दिखा देता हूँ इसको पैनल कनेक्शन करके। ये तो सीरीज वाला था, आप लोग देख सीरीज में भी अच्छा बज रहा है, और पैनल भी करिएगा आप एक एक चैनल पे तो ऐसा ही बजेगा, मतलब उसमें तो और ज़्यादा बजेगा, रिक्स हो जाएगा उस पर। आप 8 इंच नहीं मतलब ना ये बजाइएगा तो सही रहेगा, क्योंकि उससे ज़्यादा जंप कर रहा है, लग रहा है बाहर आ जाएगा। देखिए गाइस, बेहतरीन बज रहा है। आप हेडफोन यूज करिएगा, मज़ा आ गया। देखिए आपको बेस ट्रेबल में दिखा देता हूँ। देखिए ये बेस है बिल्कुल 0 और ये ट्रेबल है। देखिए हेडफोन यूज करिएगा तब पता चलेगा। इतना जंप कर रहा है कि कैमरे में नहीं आ रहा है। गाइस, आप हेडफोन लगाइएगा, आपको अंदाज़ा लग जाएगा। और मैं इसको एक एक करके भी बजा सकता हूँ, लेकिन मैं बजाऊँगा तो इसमें आप देख लीजिए, जब ये ऐसा बज रहा है तो अगर सिंगल बजाइएगा तो थोड़ा बहुत ये हीट होगा, लेकिन ये उस पर मैं नहीं बोलूँगा बजाने के लिए। अगर वैसे बजाना है तो आप 12 इंच के सिंगल बजा सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू, और लाइक करिए इसी तरह के मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। और जैसा कि मैंने बोला था कि 24/0/24 इसके लिए सूटेबल है, तो है आप लोगों के सामने ये परफॉर्मेंस रहा। आप हेडफोन लगा के यूज़ कर लीजिएगा हेडफोन, तो आपको साउंड क्वालिटी का अंदाज़ा लग जाएगा। बेहतरीन बज रहा है। इस पर आप सीरीज कनेक्शन करके एक चैनल पे, मैं तो यही बोलूँगा, आप 4-8 इंची के सबवूफर चला सकते हैं। मतलब 4 टोटली हो गए 8 सबवूफर आप सीरीज कनेक्शन करके एक चैनल पे चला सकते हैं। अच्छा क्वालिटी देगा, मैं लिख के बोलता हूँ। बस सप्लाई 24/0/24 रहना चाहिए बस। वीडियो देखने के लिए थैंक यू। और भी कोई अगर इससे रिलेटिव कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं बताऊँगा। चलिए, थैंक यू।